सालों पुराना नज़ला और खांसी परेशान कर रही है तो ये घरेलू नुस्खा आपके काम आ सकता है। 50 ग्राम काली मिर्च पाउडर और 150 ग्राम बतासे को मिलाकर एक देसी पाउडर तैयार कर लें। अब रोज रात को हल्दी वाले दूध के साथ इसका 1 चम्मच सेवन करें। काली मिर्च शरीर में गर्मी पैदा करती है और बलगम को साफ करने में मदद करती है, जबकि बतासा गले को राहत देता है। नियमित सेवन से खांसी, जुकाम और सांस संबंधी समस्याओं में आराम मिल सकता है। क्या आपको इस उपाय के बारे में पहले पता था? कमेंट में बताएं।